उनकी सिर्फ बाबा क्या है? आज आप बोलेंगे और मैं सुनूंगा। पाया पड़ता हूँ। अरे वो तो सब ठीक है, लेकिन आजकल तू रहता कहाँ है? हाँ, कभी कभी अपने बाबा के पास भी रहा कर। वो मेरी एक दोस्त है। दोस्ती तब तो ठीक है, लेकिन रिश्ता नहीं जोड़ना। तुझे नहीं मालूम, बचपन के दोस्त बटुक पटेल की बेटी के साथ तेरा रिश्ता तय कर चुका हूँ। मैंने उसे जबान दी है, जबान। चला। अरे ज्वाली बाबा, महाराष्ट्र मुलगा आणि गुजरातची पोरी लेजी पण दांड्याची जोडी. जय भद्रकाली.